आज मैं मुकेश 1104 कहानी वाला आपको एक लालची कुत्ते की कहानी सुनाऊंगा। एक समय की बात है, किसी गांव में एक कुत्ता रहता था। वह बहुत ही लालची कुत्ता था। वह दिन भर सिर्फ खाने के बारे में ही सोचता रहता और लोग उसे आते जाते खाना भी दे देते थे। पहले तो वह अपने साथी कुत्तों के साथ बड़े मिलजुल कर रहता था, लेकिन धीरे धीरे उसने अपने आप को दूसरे साथी कुत्तों से अलग कर दिया, क्योंकि वो अपना खाना दूसरे कुत्तों के साथ नहीं बांटना चाहता, या दूसरे कुत्तों ने उसको उसके स्वभाव को देखकर अपने से अलग कर दिया, क्योंकि अपना खाना किसी दूसरे के साथ नहीं बांटता और दूसरों का खाना हमेशा झपट के खा जाता। वह बहुत ही लालची किस्म का कुत्ता था। एक दिन वह गांव में घूम रहा था तो उसे रास्ते पर पड़ी हुई हड्डी दिखाई दी, तो उसने सोचा, अरे वहाँ आज तो मज़ा ही आ जाएगा। तो उसने वह हड्डी मुंह में दबा लिया और उसने सोचा, अगर मैं इसको लेकर गांव में जाऊंगा तो सारे कुत्ते उसके ऊपर झपट जाएंगे। इसलिए वह उसे हड्डी को मुंह में दबाकर गांव से बाहर हटके दूर जाने लगा, क्योंकि वह बहुत ही लालची था और वह उस हड्डी को अपने आप अकेले ही खाना चाहता था और किसी के साथ नहीं बांटना चाहता था। रास्ते में एक नदी पड़ती थी। उस नदी पर एक पुल था। जब वह पुल के ऊपर से गुजर रहा था तो उसकी नज़र नदी के पानी में पड़ी, तो उसने नदी के पानी में एक कुत्ते को देखा जिसके मुंह में भी हड्डी थी। तो वहाँ सोचने लगा कि अगर मेरे को वह हड्डी भी मिल जाए तो मज़ा आ जाए। तो उसने थोड़ा सोच विचार करने लगा कि अब यह हड्डी उस कुत्ते से कैसे ले, और उसने भौंकते हुए उसे नदी में छलांग लगा दी। इस दौरान उसके मुंह की हड्डी भी नदी में गिर गई और न उसे उस कुत्ते की हड्डी मिली जो नदी में कुत्ते के पास थी। उसके दोनों हाथ खाली थे। वह नहीं समझ पाया कि जो कुत्ता नदी में दिख रहा था वह उसकी ही परछाई थी, तो ऐसे उसके पास जो एक हड्डी थी वह भी उसने अपने लालच के चलते गवा दी और वह बहुत उदास हो गया। सीख, इस कहानी से मैं यह सीख मिलती है कि हमें लालच कभी नहीं करना चाहिए। लालच बहुत बुरी बला होती है। कहानी अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मुकेश 1104 कहानी वाला अंत तक बने रहने के लिए दिल से धन्यवाद।